फ्रिज वर्सेस वॉशिंग मशीन। मैं हूँ फ्रिज और मैं हूँ वॉशिंग मशीन। मेरा आविष्कार 1913 में हुआ था। और तेरा? अरे भाई मेरा आविष्कार तो 1967 में हुआ था। अगर आपके घर में फ्रिज है तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब करें, और अगर आपके घर में वॉशिंग मशीन है तो मुझे कमेंट करें। चलो देखते हैं कि कौन जीतता है। हाँ भाई देख ही लेते हैं। मेरा काम है सब्जी और खाने को ठंडा बनाए रखना और उन्हें खराब होने से बचाना, लेकिन मेरा काम है कपड़े को रगड़ रगड़ के धोना। मैं तो बिजली से चलता हूँ। अरे भाई मैं भी बिजली से ही चलता हूँ। मेरा आविष्कार अमेरिका में हुआ था। और तेरा? लेकिन मेरा आविष्कार तो प्यारी में हुआ था। वैसे तो आपके घर पे क्या है कमेंट करके बताना।